पिछले बार अब देखे थे कि मैंने SSD अपग्रेड किया था। आज मैं रैम को अपग्रेड करने वाला हूँ। मेरा ऑलरेडी 16 GB वेरिएंट का लैपटॉप है, तो मैं और एक 16 GB का स्टिक लगाने वाला हूँ। ये अमेज़न से प्रोडक्ट आ चुका है। इतना बड़ा पैकेट में इतना छोटा सा रैम। अच्छा चलो कोई बात नहीं। ये मुझे पड़ा 3550 रुपीज़। तो ये 16 GB है, DDR4 है, 3200 मेगाहर्ट्ज़ का रैम है, CL22। चलो ये खुल चुका है। पहले चेक करके देखना पड़ेगा कि ये रैम पहले यूज़ हुआ है कि नहीं। इसका बेटर वे ये है कि ये जो दाग देख रहे हैं ना, ये दाग लाइट में रिफ्लेक्ट करके देखना है कि इसके अंदर घिसा हुआ है कि नहीं। थोड़ा साइन करेगा अगर इससे पहले कहीं पे लगा हुआ है तो। ठीक है, चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। पिछले दिन तो बहुत ही थोड़ा शार्प हो गया था। इसमें 10 स्क्रू होता है और यहाँ पे एक सील रहता है। ये सील मैं पिछले बार जब मैं SSD अपग्रेड किया था 1 TB वाला, तब मैं इसको तोड़ दिया था। तो अभी ये 3 महीने के करीब हो रहा है। पिछले बार पीछे के साइड में खुलना नहीं चाह रहा था, इस बार पीछे का साइड खुल गया है। इसका खोलने का तरीका ये है, किसी भी एक एंगल पे पहले जब खुल जाता है थोड़ा सा ऊंचा कर लेना है और बगल बगल से प्रेशर देना है, तो एक हैंड से ऊपर में उठना चाहेगा ये वाला जो प्लास्टिक है। दूसरा बात है, इसको एक कैंची या फिर स्क्रू ड्राइवर के जरिए इसको अनलॉक करते रहना है तो खुल जाएगा। पिछले बार बहुत झमेला हुआ था SSD जब फर्स्ट टाइम मैं खोला था इसको। इंटरनेट में आप लोगों को ऐसे बहुत सारा दिख जाएगा कि ऐसे हाथ लगाया और खुल गया है, लेकिन इसको उतना भी इजी नहीं है। जैसे मैं बोला, इसको ऊपर करो और ऐसे ये ऑलरेडी खुल चुका है। यहाँ पे थोड़ा सा खुल गया है, खुल गया है, खुल गया है, खुल गया है। बस ये खुल चुका है। तो ये जगह जो है ये रैम के लिए है। ये मैं पिछले बार SSD लगाया था। और हाँ, और एक बात है, SSD के साथ स्क्रू नहीं आता है, पर लकीली मेरे सिस्टम के साथ यहाँ पे एक स्क्रू पहले से डाला हुआ था। ये 16 GB वेरिएंट है। जब मैं लिया था सिंगल स्टिक था रैम का और 16 GB था। अच्छा, अभी मैं क्या करूँगा, रैम को लगाऊंगा तो ये लगेगा। करेक्ट। कैसे लगाना है, ऐसे पहले घुस जाएगा, लग चुका है रैम। काम तो बस इतना ही है। इसको लगाने के लिए इतना मेहनत, इतना कुछ 3550 रुपया पड़ा है इसका। तो मैं इसको अभी लगाने वाला नहीं हूँ। पीछे वाला ढक्कन पहले सिस्टम चालू करके देख लेता हूँ कि इसकी कहानी क्या है। CPU Z बोल के एक आता है, CPU Z, उसको खोल के देखते हैं। देख सकते हैं ये स्लॉट 1 जो है ये मेरा पहले से था, इसका रैंक सिंगल था। और स्लॉट 2 ये भी सिंगल।